तमाम दोस्तों को जुवेद इकबाल की तरफ से अल मुअज़्ज़म इलेक्ट्रॉनिक्स की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों आज की वीडियो हमारी सैमसंग ओरिजिनल 40 इंच पे है। एक बार डिस्प्ले आता है उसके बाद बंद हो जाता है। इंशाल्लाह ताला दोस्तों की भी रहनुमाई होगी, मुझे भी सीखने का मौका मिलेगा। तो आए चलते हैं दोस्तों, ये ओरिजिनल सैमसंग का पीस आया मेरे पास। सबसे पहले मैं इसका स्विच लगा के दोस्तों के साथ इसका फॉल्ट, इसकी कंडीशन शेयर करूँगा। ये देखिए दोस्तों, पीस चल गया, चलते साथ ही बंद हो गया है और इसकी डिस्प्ले जो है वो ख़त्म हो गया है। बैक लाइट्स हमारी ऑन है लेकिन डिस्प्ले एक बार आके बंद हो गया है। आज इंशाल्लाह ताला दोस्तों इस फॉल्ट को क्लियर करेंगे। तो आए खोलते हैं पीस को। दोस्तों ये पीस मैंने खोल लिया है। एक बार दोस्तों से मैं दोबारा से इसका फॉल्ट, इसकी कंडीशन जो है वो शेयर करना चाहूँगा। ये देखें दोस्तों, एक बार सैमसंग आया और साथ ही पीस हमारा बंद हो गया है, डिस्प्ले ख़त्म हो गया जबकि बैक लाइट्स हमारी ऑन है। स्पीकर मैं साइड पे रखूँगा ताकि दोस्तों हमें काम करने में परेशानी ना हो। और अब दोस्तों पैनल की जो कंडीशन है, इसमें जंग बहुत ज़्यादा लगा हुआ है दोस्तों, जो मुझे नज़र आ रहा है दोस्तों, बहुत ज़्यादा जंग लगा हुआ है इसमें। तो इंशाल्लाह ताला दोस्तों आज इसको क्लियर करते हैं। जो सबसे पहले दोस्तों चेक करने वाली चीज़ होती है वो हमारा, मैं दोस्तों को अब क्लोज करके दिखाना चाहूँगा। जो सबसे पहले चेक करने वाली चीज़ होती है वो होता है हमारा LVDS चेक। दोस्तों मैं मज़ीद क्लोज कर रहा हूँ ताकि दोस्तों को वो समझ आए, पता चले। ये दोस्तों हमारा LVDS चेक है। सबसे पहले मैं दोस्तों इसको नीट एंड क्लीन करूँगा। इस साइड से साफ़ है बिल्कुल, बोर्ड वाली साइड से जैक बिल्कुल साफ़ है हमारा, पैनल वाली साइड से है। इसके बाद दोस्तों ये दोनों जो पत्ते लगे हुए हैं हमारे, हम इसको चेक करेंगे। अगर पॉसिबल हैं दोस्तों, साफ़ नहीं है तो बेहतर तो यही होता है कि ये नए से तब्दील कर दें। और दोस्तों मैं दिखाऊं दोस्तों को, पत्ते बिल्कुल साफ़ हैं हमारे। ये भी दोस्तों बिल्कुल नीट एंड क्लीन है दोनों पत्ते, इसलिए इनको साफ़ करने की ज़रूरत नहीं है हमको। अब दोस्तों अगला स्टेप जो है हमारा, जी दोस्तों अगला स्टेप जो है हमारा, ये मेरा केमिकल आ गया और मैं एक बार जो कोफ हैं इनको चेक करूँगा, किस कोफ में ज़्यादा कार्बन है, किस कोफ में कम कार्बन है। दोस्तों तकरीबन सारे कोफ जो नज़र आ रहे हैं मुझे, सब में कार्बन नज़र आ रहा है दोस्तों मुझे। और जो दोस्तों हमारा मोस्ट इम्पोर्टेंट कोफ होता है, ये मैं दोस्तों को दिखाना चाहूँगा। ये साइड वाला कोफ, बिल्कुल लास्ट वाला कोफ जो होता है ना हमारा दोस्तों, ये गेट कोफ, ये मोस्ट इम्पोर्टेंट कोफ होता है हमारा, जिससे साइड कोफ जो हैं उनको वोल्टेज जाते हैं।
जी दोस्तों, मैं अब केमिकल का इस्तेमाल करके सारे ये जो कोफ हैं इनको साफ़ करूँगा एक बार। एक साइड की एक बार करते हैं, एक साइड की एक बार करेंगे दोस्तों, ताकि काम हमारा इजी हो और अच्छे से हो। यहाँ पे दोस्तों कोफ तो हम साफ़ करते हैं, लेकिन ये पॉइंट्स होते हैं ये वाले, ये वाले पॉइंट्स मैं दोस्तों को थोड़ा सा क्लोज करके दिखाना चाहूँगा। ये देखिए दोस्तों, ये वाले पॉइंट्स जो हैं, ये वाले पॉइंट्स जो हैं अक्सर दोस्त इसको मिस कर जाते होंगे, जिसकी वजह से पैनल नहीं चलता। तो ये मोस्ट इम्पोर्टेंट पॉइंट है जहाँ पे VGH और काफ़ी सारे वोल्टेज होते हैं जो आपस में शार्ट हुए होते हैं। तो इनको भी दोस्तों साफ़ करना बहुत ज़रूरी है। ये मैं दोस्तों को थोड़ा क्लोज करके दिखा रहा हूँ ताकि दोस्तों को समझ आए, पता चले। जैसे जैसे मैं दोस्तों साफ़ कर रहा हूँ, कोफ नीट क्लीन होते जा रहे हैं। अक्सर दोस्त मुझसे पूछते हैं ये केमिकल कौन सा है, इसका तरीका क्या है, तो मैं दोस्तों को रिप्लाई कर देता हूँ कि मुझसे व्हाट्सएप पे आके आप पूछ लें। मैं इंशाल्लाह ताला तमाम दोस्तों को बताऊँगा, जो दोस्त जानना चाहता है कि ये केमिकल का तरीका क्या है। ये वाले पॉइंट जो हैं दोस्तों, ये मोस्ट इम्पोर्टेंट पॉइंट होते हैं ये भी। पैनल में दोस्तों मैं आपको एक बात बताना चाहूँगा, पैनल में कोफ ख़राब जो होता है इसके चांस जो होते हैं सिर्फ 5% होते हैं। 95% जो होता है हमारे पैनल में वो हाथ का काम होता है। कोई आईसी वगैरह ख़राब हो गया है कार्बन की वजह, कार्बन का तो फॉल्ट जो दोस्तों आ रहा है वो मेरे देखने में 90% आ रहा है। जी दोस्तों, ये मैं दोस्तों को दिखाना चाहूँगा, ये 3 कोफ मैंने साफ़ किए हैं, ये वाले 3 कोफ। और दोस्तों को मैं दिखा रहा हूँ कि बेहतरीन हो गए हैं साफ़। ये देखें दोस्तों, बेहतरीन साफ़ हो गया। ऐसे दोस्तों सारे कोफ मैं साफ़ करूँगा।
और ये वाला जो लास्ट कोफ होता है दोस्तों, ये वाला ये हमारा मोस्ट इम्पोर्टेंट, यानी इस कोफ से साइड जो कॉफ होते हैं उनको वोल्टेज जाते हैं। चंद सेकंड का दोस्तों वक्फा देता हूँ मैं इसको, चंद सेकंड का टाइम देता होता हूँ मैं। ये दोस्तों जैक भी बेहतरीन साफ़ हो गया हमारा। काफ़ी कार्बन उतर रहा है दोस्तों इसमें से। बिल्कुल नरम हाथ रख के दोस्तों वैसे मैं करता हूँ साफ़ इसको, जितने भी कोफ होते हैं, कि अगर स्टिक जो है स्लिप भी हो जाए तो कोफ को नुकसान ना हो। और जो पॉइंट्स दोस्तों मैंने इस साइड पे दिखाए थे दोस्तों को, वही पॉइंट इस साइड पे भी हैं। देखें मैं अभी बता रहा हूँ, अक्सर दोस्त भूल जाते हैं, और कैसी बात है मैं खुद भूल गया हूँ, तो मुझे वो नज़र आ गए हैं। उनको अब हम दोबारा से केमिकल लगा के मैं नीट क्लीन करूँगा। ये देखें दोस्तों, ये पॉइंट्स जो हैं ये बहुत ही मोस्ट इम्पोर्टेंट पॉइंट होते हैं। यहाँ पे तकरीबन सारे वोल्टेज होते हैं, तो इनको नीट एंड क्लीन करना बहुत ज़रूरी है। ये मैं दोस्तों को अभी मैंने पेस्ट लगाई है, केमिकल लगाया यहाँ पे। ये देखें दोस्तों, ये वाले पॉइंट्स हैं, तो ये बहुत इम्पोर्टेंट पॉइंट होते हैं, इसलिए इनको साफ़ करना बहुत ज़रूरी होता है। अब मैं दोस्तों को क्लोज़ करके दिखा रहा हूँ, ताकि दोस्तों को भी समझ आए और मुझे भी समझ आए। ये पॉइंट जो साइड पे हैं, ये वाले पॉइंट्स हैं दोस्तों। ये वाले मैं खुद भूल गया था अभी, लेकिन इन ये भी मोस्ट इम्पोर्टेंट है दोस्तों। यहाँ पे सारे वोल्टेज होते हैं, और वोल्टेज कोई भी शॉर्ट हो गया आपस में तो पैनल हमारा ऑन नहीं होगा। यही कंडीशन होगी, ऑन हुआ बंद हो गया, जैसे ये पैनल ऑन हो रहा है और बंद हो रहा है।
ये दोस्तों साफ़ हो गए। ये दोस्तों यहाँ पे मैं LVDS चेक को लगाऊंगा दोबारा से। ये दोस्तों जैक लग गया हमारा। और मैं अब क्या करूँगा, ये काम इसके जो DC टू DC IC है उसको भी नॉर्मली सिंपल साफ़ करूँगा। दोस्तों सिंपल तो इसमें यह है कि जहाँ भी आपको कार्बन नज़र आए उस कार्बन को आपने साफ़ करना है। बिल्कुल नरम हाथ रख के दोस्तों करना होता है इसको। केमिकल का दोस्तों ये है कि जिन दोस्तों को ज़रूरत है वो मुझसे व्हाट्सएप पे रब्ता कर सकते हैं। मैं इसको दोबारा से ऑन कर रहा हूँ दोस्तों। और जी दोस्तों अब देखते हैं हमारा पैनल बंद होता है कि नहीं होता। तो दोस्तों सेम कंडीशन पे पैनल बंद हुआ हमारा, मतलब हम जैक लगाते भी हैं तो पैनल हमारा सेम कंडीशन पे बंद हो रहा है। जैक लगा के मैं दोस्तों से शेयर करता हूँ। एक बार DC टू DC IC को दोस्तों मैं साफ़ करूँगा AC टून से। और दोबारा से हम इसको सप्लाई दे के दोस्तों चेक करते हैं। ये देखें दोस्तों, पैनल हमारा बिल्कुल ओके ऑन हो गया। मैं वर्क करके दिखाना चाहूँगा दोस्तों को एक बार इससे। बल्कि यहाँ पे तो दोस्तों आपने देखा था पहले हमारी जो वीडियो थी वो बंद हो जाती थी और ये हमारा स्नो बन गई दोस्तों। ये देखें दोस्तों
A1 पैनल चल गया हमारा। मैं अब दोस्तों को सीधा खड़ा करके और क्लियर करके दिखाना चाहूँगा दोस्तों को। ये देखें दोस्तों, ये पैनल को मैंने दोबारा से बंद किया है। जूम को हम थोड़ा ख़त्म करेंगे ताकि दोस्तों को क्लियर से नज़र आए। जी दोस्तों ये देखें, ये दोस्तों पैनल को मैं दोबारा से ऑन करूँगा। अब एलसीडी को स्टैंड बाय से रिलीज़ किया हमने और ये देखें दोस्तों, बेहतरीन पैनल हमारा चल गया है। ये देखें दोस्तों, बेहतरीन पैनल हमारा चल गया है। यहाँ पे दोस्तों एक बात मैं दोस्तों को कहना चाहूँगा, कोफ सारे हमने साफ़ किए हैं। इसको मैं उल्टा करूँगा दोस्तों। अब पैनल हमारा बिल्कुल ठीक चल गया है। यहाँ पे मैंने दोस्तों सारे कोफ साफ़ किए हैं, दोस्तों के सामने सारा काम किया मैंने। अब दिखाऊंगा मैं दोस्तों को। ये सारे कोफ दोस्तों हमने साफ़ किए हैं, केमिकल से साफ़ किए हैं। उसके बाद दोस्तों मैंने चेक किया, लेकिन पैनल सेम कंडीशन पे आया। मैंने ये DC to DC IC जो है इसको एक बार साफ़ किया है ब्रश से, तो उसके बाद पैनल हमारा बिल्कुल ठीक चल गया है। था तो कार्बन की वजह से ये फॉल्ट आया है। बहरहाल पैनल हमारा ओके चल गया है। ये DC to DC IC को मैंने साफ़ किया है। तो दोस्तों काम करते कभी भी आप हाइपर होके काम नहीं करना। किसी दोस्त ने भी बिल्कुल न्यूट्रल होके काम करना दोस्तों आपने, कि ये काम कुछ भी नहीं है। अगर आप दोस्तों टेंशन लेके काम करेंगे, हाइपर होके काम करेंगे, तो फिर ये काम नहीं होगा आपसे। बिल्कुल इजी होके काम किया करें कि ये मैं कर लूँगा, नो टेंशन। नहीं भी होगा तो दोस्तों ये इंशाल्लाह ताला हो जाएगा। अभी दोस्तों पैनल हमारा बिल्कुल ओके चल रहा है। मैं दोस्तों को फिर से आगे से कंडीशन दिखा रहा हूँ। स्नो बन रही है हमारी पैनल की और पैनल हमारा बिल्कुल ठीक चल रहा है। जी दोस्तों, तो आपने देखा 40 इंच पैनल को हमने चलाया। दोस्तों जब भी मैं काम करता हूँ तो मैं ये सोच के काम करता हूँ कि इसको मैं करूँगा, इंशाल्लाह ताला होगा। कभी भी दोस्तों किसी काम को आप परेशान होके ना करें। अगर परेशान होके करेंगे, टेंशन लेके करेंगे कि पता नहीं मुझसे होगा कि नहीं होगा, तो कभी भी वो काम नहीं हो सकता। आप कर सकते हैं दोस्तों, सारे कर सकते हैं। कॉन्फिडेंस। इंशाल्लाह ताला वीडियो दोस्तों को पसंद आएगी। नेक्स्ट वीडियो के लिए जावेद इकबाल को इजाज़त दें। खुदा हाफ़िज़।